किसी ने पोस्टर पोत दिया भाई। अब देखो भाई मौसम। ओ भाई आजकल दिल्ली में इलेक्शन का माहौल चल रहा है। फिर से एक लाइट, यहाँ पड़ रही है रियल ठंड। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आप सब लोग कैसे हैं? आई होप अच्छे होंगे। भाई इसको टाइट कर रहे हैं ताकि ये निकले ना। ये एक्चुअली निकल रहा था यार, अब ये किस वजह से निकल रहा था पता नहीं, बट अभी हमने टाइट कर दिया है। और शायद बहुत टाइम से जो वाइब्रेशन की आवाज़ आ रही थी वो यहीं से आ रही थी शायद। देखते हैं इसके बाद रिपेयर सही है या नहीं, ये फिर से निकलने की ट्राई ना करे बस। भाई आगे वाले टायर में हवा बिल्कुल ऐसी रहती है टाइट एकदम, पीछे वाला थोड़ा सा लगता है कि हवा कम है। चलते हैं यार, चलो। मौसम देख रहे हो, आज धूप मुश्किल ही लग रही है। पुलिस, ओ भाई किसी ने पोस्टर पोत दिया भाई, रातों रात सारे पोस्टर पोत दिए। अरे बाप रे, सब पॉलिटिकल, अपना पॉलिटिकल एजेंडा पूरा कर रहे हैं। कोई भी पोस्टर लगने नहीं दे रहा भाई। उल्टा आ रहा भाई। अब देखो भाई मौसम है ना गजब। और हमारे आसपास देखो डेवलपमेंट कितनी चल रही है भाई। अब पता नहीं है कब तक ख़त्म होगी डेवलपमेंट। भाई वो आवाज़ कम हो गई, तो ये इसी की वजह से आती थी आवाज़। Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. साकेत मेट्रो पहुँचे हम 8:31 पे विदाउट एनी ट्रैफिक। ये देख लो सुबह सुबह चालान कटने के लिए रेडी हैं। ओ भाई आजकल दिल्ली में इलेक्शन का माहौल चल रहा है, तो काम दबा के चल रहा है भाई। सारी चीज़ें ऑन टाइम हो रही हैं। अरे भाई चल चल भाई चल। ये इसने आगे आड़ा टेढ़ा क्यों रोक दिया बेवकूफ़। ज़्यादा नहीं है, 5-6 सेकंड्स हैं बस, हो गए, ख़त्म हो गए। चलो चलो चलो। यहाँ का वेदर थोड़ा बढ़िया लगता है भाई। इसका टायर पंचर है, टायर पंचर है, हवा कम है तभी स्लो चला रहा है। इसको क्या हुआ भाई? अच्छा ये देखो कबूतर। ट्रैफिक बहुत कम है। अच्छा आज मकर संक्रांति है भाई, भूल गया मैं ट्रैफिक, तभी मैं सोचूं ट्रैफिक कम है क्यों। आज मकर संक्रांति है भाई, तभी ट्रैफिक कम है। और आज तो कुंभ की शुरुआत है भाई, तब तो आज तो भाई रोड खाली ही होगी। काफ़ी लोग छुट्टी पे होंगे, बस अपना ही ऑफिस छुट्टी पे नहीं है। लग रहा मानता ही नहीं है कोई त्यौहार। मस्त ठंडा हो रहा है भाई। कल इंस्टाग्राम में एक रील डाली थी, मस्त लाइक पे लाइक आ रहे हैं थोड़े थोड़े टाइम पे। तो पाँव थोड़े से ठंडे हो गए, पैर मस्त हो रहे हैं बस। पैरों में चल रही है भाई मस्त हीट, पैरों पे कोई दिक्कत नहीं है। ये हवा कहाँ से आ रही है हेलमेट के अंदर? अच्छा लॉक लगा ही नहीं है, इतनी देर से मैं हवा महसूस कर रहा हूँ। कहाँ से आ रही एज अ हेलमेट के अंदर कहीं ना कहीं से वो हो गया है, डैमेज हो गया, जहाँ से हवा लीक कर रही है। फिर से एक लाइट। कोई तो अच्छी बाइक देखी मैंने, मतलब कलर अच्छा था यार। अब वो पीछे रहेगी, में चल रहा है कि कौन सी थी कहीं कावासाकी की नई ब्लैक वाली तो नहीं थी। अब वीडियो के
एडिट होगी ना तब पता चलेगा कौन सी थी, मैं देख नहीं पाया। सडन ब्रेक मत मार। ओ यार ये इस रोड में देखोगे तो भाई गाड़ियों के हिसाब से बाइकों की परसेंटेज बहुत कम है, जबकि बाइकों की परसेंटेज ज़्यादा रहती गाड़ियों के हिसाब से। और यहाँ गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ हैं भाई। राइट में होके चलो, क्योंकि ये तो लेफ़्ट में कभी भी ब्रेक्स मार देंगे। BMW तो मार में जाए। ये कहाँ मुड़ गया भाई? सामने चल रही है FZ, वही पुरानी वाली भाई, पुराना मॉडल। इसके पीछे तो लोग पागल थे यार, ये जो ग्रीन कलर में आती थी ना, उसके पीछे तो भाई साहब बहुत लोग पागल थे। मुझे तो बढ़िया लगती थी भाई FZ बचपन में। अरे क्या भिड़ा दिया इसने आपस में। अब लड़ते रहो रोड पे। कोई तो आ रहा है भाई जिसकी बाइक मुझे अच्छी लग रही है। गुड़गांव आ गए, गुड़गांव। 8:52 हो रहा है टाइम। एंड गुड़गांव में देख लो, फॉग ही फॉग है एकदम। यहाँ पड़ रही है रियल ठंड। तो दिल्ली में तो क्या है कि आसपास घर रहते हैं, मतलब कंजेस्टेड है ना, तो रियल ठंड नहीं पता चलती। गुड़गांव थोड़ा खुला खुला है, यहाँ पता चलती है रियल ठंड। अरे निकल जा भाई, अरे निकलना है, नहीं निकलना है। निकल नहीं रही, लड़ाई अलग कर रही है। लग ही रहा था मैं जैसे ही जाऊंगा तो ये ऑटो वाला पास में आ जाएगा। जितना तेज़ भगा रहे हो उतनी ज़्यादा ठंड लग रही है। और ये भाई फॉग देखो, बिल्डिंग ही छुप गई आगे। आपको तो वैसे दिख रही होगी शायद से। ओह क्या बात है। बलिनो वहाँ से यहाँ आया एकदम से, डरा दिया साढ़े ने। एक बार और चलाने का मौका मिल गया तेज। बीच में आना ज़रूरी था। बहुत गला ख़राब हो गया यार। अच्छा जा भाई, तू ही चले जा, तेरे को तो जगह ही दूंगा मैं। जा, ऐसे लोगों से पंगे नहीं लेने, जिसको ज़्यादा जल्दी हो रही वो निकल जाए। ऑफिस के लोग, चलो मेरे ऑफिस के लोग नहीं मिलते, बस सुबह सुबह आते ही नहीं साले इतनी जल्दी। तो थोड़ा पार्किंग के चक्कर में आ जाते हैं कि पार्किंग मिल जाती है भाई, आराम से निकल जाते हैं। पार्किंग मिल जाती जब। ये ऑटो वाले ने फंसा दिया बीच में। यहाँ से तो रोज़ ऑफ रोड का इतना अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है ना मेरे को लगता है लद्दाख इससे आसान होगा। दिल्ली की सड़कों में चलना मुश्किल है, लद्दाख में जाना आसान है। आजा आजा तेरी भाई साहब। अवन लेके जा रहे हैं, अवन। ये तो अपना हीटर खुद ही लेके चल रहे हैं अपने साथ। वाह, ऐसे यहीं आके बंद होना था। एक मस्त ठंडी हवा चल रही है यहाँ पे। ये देखो ऑफ रोड, सब हिल जाता भाई यहाँ पे, सारा सिस्टम। गर्मी सी हो गई यहाँ से निकालने में एकदम से। साइड कर लेते पहले से ही, कोने पे लगाते, कोने पे। चलो गाइस, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग पे। तब तक के लिए सी यू, गुड बाय।